हेलो गाइस, वेलकम टू सैन एंड्रियास। कैसे हैं आप लोग? पिछले एपिसोड में आपको पता है, पिछले एपिसोड में हमने एक गाड़ी चुराई थी गाइस, जो कि थी एक ओल्ड विंटेज मसल कार। और उसे खरीदने कोई तो भी आने वाला था गाइस। उसने खरीदी तो, लेकिन उसके पास देने के लिए पैसे नहीं थे गाइस। तो उसने हमको क्या दी पता है? चलिए दिखाता हूँ गाइस। गाइस, गोल्डन रोल्स रॉयस। अरे ये पुलिस की गाड़ी में कहाँ से घुस गया यार मैं? बाहर निकल। गोल्डन रोल्स रॉयस दी है गाइस उसने, बंदे ने मेरे को। ये पसंद तो है यार मेरे को, मतलब ऐसी कोई भारी गाड़ी है एकदम ठासू। देखो गाइस, अच्छी तो है यार। चलो बैठते हैं, बाहर निकलते गाइस इसे। थोड़ा सा घूमेंगे गाइस इसमें अपन। इसे मॉडिफाइड रोल्स रॉयस है गाइस ये, वैसे ये देखो। ज़्यादा ठोकेंगे नहीं गाइस, बंद करते हैं चलो। इसके सस्पेंशन ऊपर कर लेते गाइस, ये गाड़ी बहुत नीचे है यार। चलो थोड़ा सा घूमेंगे गाइस, घूमेंगे फिरेंगे ऐश करेंगे और क्या। मजाक कर रहा हूँ। चलो फिर चलते हैं। कहाँ पे जाए, कहाँ पे जाए? हाँ चलो गाइस, सैन एंड्रियास में घूमते हैं अपनी गाड़ी लेके, गोल्डन रोल्स रॉयस है हाय। गाइस मुझे अभी अभी पता चला है गाइस कि अपने सैन एंड्रियास में एक रेसिंग मतलब रेसिंग टूर्नामेंट शुरू हुआ है, कार रेसिंग टूर्नामेंट अरीना नाम से। तो गाइज हमने उसमें पार्टिसिपेट किया है और वो रेस आज है दोस्तों। इस वीडियो में हम रेस भी करेंगे अरीना। तो बस अभी थोड़ा सा इसमें घूम फिर लेते हैं, क्योंकि रेस को तो अभी टाइम है। तो फिर चलो देखते हैं अभी क्या होता है। तो वैसे गाइज, जब तक हम रोल्स रॉयस चला रहे हैं, आप वीडियो को लाइक कर दिया करो यार। भाई एक टाइम ऐसा आएगा जब भाई हम रोल्स रॉयस का गिव अवे करेंगे, मतलब गेम में है। वैसे गाइस, अगर आपको गेम की लिंक चाहिए या फिर अगर आपको भी सैन एंड्रियास डाउनलोड करना है, तो मुझे इंस्टाग्राम की लिंक मिल जाएगी दोस्तों आपको मेरे यूट्यूब चैनल के मतलब यूट्यूब वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। आप वहाँ से मेरा चैनल ज्वाइन मतलब इंस्टाग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए, मुझे डीएम कर लीजिए, मैं लिंक आपको दे दूँगा। और गाइस, बिना सब्सक्राइब और फॉलो किए लिंक नहीं जाएगा। प्लीज़ यार फॉलो कर लो यार, प्लीज़ प्लीज़। गाइस कहाँ पे लेके चले गाड़ी को, मेरे को समझ में तो आ ही नहीं रहा है गाइस कुछ। बस मैं वेल्लो की तरह घूम रहा हूँ यार। गाइस वो बंदा नहीं क्या कल खरीदने आया गाड़ी अपने घर पे? अपन ने उसको गाड़ी मतलब गाड़ी अपन ने चुराई थी, जिस उस गाड़ी की एक्चुअल वैल्यू है गाइस 100 करोड़। गाड़ी हमने चुराई, हमने उससे मांगे गाइस 110 करोड़। वो आदमी बोल रहा है कि वो 110 नहीं, सिर्फ 10 ही करोड़ देगा। भाई वो आया था गोल्डन रोल्स रॉयस में, हमने बोला कि भाई एक तो 110 करोड़ दे, ये तो मसल कार ले मत, नहीं तो फिर एक मसल कार ले जा और अपनी गोल्डन रोल्स रॉयस हमें दे जा। भाई वो मान गया गाइस, लिटरली मान गया। एक काम करते गाइस, चलो और घूमते हैं। अभी इतने से मेरा मन नहीं भरा है, चलो और घूमते हैं गाइस। गाइस यहाँ पे हमारा देख के गाइस स्मोक ने भी रोल्स रॉयस कॉपी कर लिया यार। उसने भी रोल्स रॉयस कैसे उठा लाई। मेरे को विश्वास है ये रोल्स रॉयस ने खरीदी तो नहीं होगी यार। हाँ, रोल्स रॉयस खरीदी तो नहीं है उसने। चलो फिर गाइस, अपने हो गया, वैसे भी स्मोक का है। चलो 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 चलो। वैसे क्या ढांसू लग रही है गाइस अपनी रोल्स रॉयस। भाई देखो भाई, ड्यूअल एग्जॉस्ट फंक जैसा लग रहा है गाइस, क्या माचो गाड़ी है। सुन भाई, ये गाड़ी का टर्निंग एंगल जो है ना भाई, ये इस गाड़ी की टर्निंग स्टेबिलिटी कमाल की है गाइस। मैंने आज तक ऐसी टर्निंग स्टेबिलिटी नहीं देखी गाइस। तो चलिए गाइस, फिर चलते हैं अरीना की ओर। ये गाड़ी अब हम रखते हैं घर पे और चलते हैं अरीना में। चलो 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 चलो, गाड़ी रखते हैं घर पे।
देखा गाइस अपना कमाल। चलो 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 कल के रोल्स रॉयस। चलो चलो गाइस फिर चलते हैं अपने अरीना की तरफ। स्मोक ने रोल्स रॉयस किसी की रोल्स रॉयस चुराई, हमने स्मोक की रोल्स रॉयस चुराई, हिसाब बराबर। अच्छा हमें नहीं पता स्मोक ने किसकी रोल्स रॉयस चुराई। पहले गाइस मैं लोकेशन मार्क कर लेता हूँ अरीना की। अपने घर से ज़्यादा दूर तो नहीं है गाइस अरीना। चलो चलते हैं। सुन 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 उल्टी से उल्टी सी खोपड़िया के हम हैं दो। चलो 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 ये शॉर्टकट है गाइस, जिनको नहीं पता ये सैनिटरियस का शॉर्टकट है और अपने घर के जस्ट पीछे ही गए गाइस अरीना। तो हमने गाइस इसके लिए 1 महीना पहले अप्लाई किया था और ये अब जाके हमें टूर्नामेंट में पार्टिसिपेट होने का चांस दे रहे हैं गाइस। स्मोक को वैसे बता तो दिया है मैंने गाड़ी ले जा रहा हूँ करके, क्योंकि हम चुराएंगे नहीं गाइस। अपना बॉस है वो, मार डालेगा हमें या वो आके यहाँ से गाड़ी ले जाएगा। तो चलिए चलते हैं, नहीं भी ले गए तो हम ले जाएंगे उसकी गाड़ी। चलिए चलो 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 आ चुके हैं। चलो गाइस रेस चालू हो रही है, बराबर टाइम पे है गाइस। अब चलो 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 चलते चलते चलते। भाई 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 गाड़ी गाड़ी उड़ती है, उड़ने दो गाइस, परवाह नहीं है गाइस मेरे को गाड़ी की, बस रेस हमें जीतनी है गाइस। भाई मेरे को पैसे की भी परवाह नहीं है कि रेस जीतने के बाद गाइस बहुत सारा पैसा मिलेगा, ऐसा भी कुछ नहीं है। मुझे गाइस सिर्फ चाहिए फेम। लोग हमें जानेंगे गाइस इस रेस के बाद से गाइस। क्या मंजर रहेगा गाइस वो आपको बयान नहीं कर सकता गाइस। अब आप मुझे बताइए कि मैं किसकी कॉपी मार रहा हूँ गाइस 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 गाइस। वो टैटू बनाता है गाइस भाई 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 गाड़ी आगे निकल रही है भाई। अपने को भाई ये गाड़ी में ठीक से चला नहीं पा रहा हूँ गाइस। चलो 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 गाइस चलो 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 3 लूप तो कंप्लीट हो चुके हैं गाइस अपने। अब बस 3 लूप और बाकी है गाइस, 3 लूप और बाकी है। टच नहीं होने देते गाइस रेलिंग पे गाड़ी, ज़्यादा ज़्यादा देखेंगे। अरे बाप रे अच्छा हुआ बच गए गाइस। ओ हो अरे भाई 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 4 ही। अरे यार गाइस आग लग गई गाइस। चलो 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 गाइस अच्छा हुआ रेस ने हमें अलाउडेंस दी है कि हम अपनी गाड़ी को जब चाहे तब रिपेयर कर सकते हैं गाइस। चलो भाई चलो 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 चल भाई चल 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 भाई। भाई सीजे भगा भाई, क्या कर रहा है भाई सीजे। भाई ये गाड़ियाँ किसकी है भाई। अपन तो नंबर 1 पोजीशन पे यार। ये फिर ये गाड़ियाँ ये टट्टी गाड़ियाँ किसकी आ रही है। जो भी हो गाइस अपने को परवाह नहीं है, बाप इन सब का रेसिंग में। चलो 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 चलो। जो बंदा पुलिस की नज़रों के नीचे से गाड़ियाँ चुरा सकता है वो बंदा क्या कुछ नहीं कर सकता गाइस, ज़रा सोचिए। अच्छा हुआ गाइस अपने को इसने अलाउडेंस दे रखी है। भाई ये फिर से आगे निकल रहे हैं यार। अरे यार भाई ये कौन है यार, ये मेरे को पता नहीं है यार। भाई अपन नंबर 1 पोजीशन पे है और ये लोग आगे कहाँ से निकल रहे हैं। अपन फिर किस पोजीशन पे, अपन फर्स्ट पोजीशन पे दिखा रहे हैं और ये लोग कहाँ से निकल रहे हैं। फिर भी देखते हैं गाइस अरीना में क्या होता है। तो अरीना की टिकट गाइस हमको बहुत महंगी पड़ी है गाइस। अब अरीना में पार्टिसिपेट करने के चार्जेस अपने को गाड़ी भी अपनी मतलब गाड़ी के अपने को पूरी इंश्योरेंस के पैसे भरने पड़ेगा गाइस, कि अपन को जो भी लॉस होगा वो अपन देंगे। और गाइस वी विन इट,
गाइस आप मानोगे नहीं, अपने को जो अमाउंट मिली है गाइस, वो अपने मतलब मैंने जितनी अमाउंट इंश्योरेंस, गाड़ी की इंश्योरेंस में दी थी और जितनी फीस में दी थी, वो ये अमाउंट गाइस उससे कहीं ज़्यादा है गाइस, मतलब कम से कम 10 गुना ज़्यादा। गाइस छोड़ो गाइस। अरे भाई यहाँ पे मॉन्स्टर ट्रक है गाइस, ले चलते इसको। ये वाओ भाई, ओ भाई बढ़िया है भाई, चलो अपने घर पे लेके चलते हैं यार। अरे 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 अरे, उड़ गया उड़ गया उड़ गया भाई, ठुक गया ठुक गया भाई, उतरना पड़ेगा भाई, आग लग जाएगी भाई इसमें, उतरना पड़ेगा भाई, आग लग जाएगी भाई। सामने चलते थोड़ा सा, फिर देंगे इंट्रो भाई। पहले भाई घर पे चलते हैं गाइस, ये पुलिस वाले गाइस पीछे ही पड़ रहे हैं गाइस अपने। गाइस जेट पैक ले लिया गाइस हमने। चलो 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 चलो। तो गाइस आ चुके हैं हम अपने घर पे। तो आज की वीडियो कैसी लगी आपको बताइए, हमारी रोल्स रॉयस, और बताइएगा कि आपको रेस में कितना मज़ा आया गाइस। प्लीज़ कमेंट इन कमेंट सेक्शन, प्लीज़ गाइस। व्यूज़ नहीं आ रहे यार, प्लीज़ सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा हो सके उतना शेयर करो गाइस, हर प्लेटफॉर्म पे, इंस्टाग्राम, ट्विटर, फेसबुक, यूट्यूब, व्हाट्सएप, जहाँ पे भी आप शेयर कर सकते हो करो गाइस प्लीज़। तो फिर चलते हैं गाइस, आपको मिलेंगे फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में या नेक्स्ट किसी इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए टाटा बाय बाय।